हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। गाइस आपका भाई फिर से आ चुका है एक न्यू व्लॉग के साथ। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड आज का व्लॉग काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। फ्री ऑफ कॉस्ट आपका भाई फ्री में गाड़ी धोकर दिखाने वाला है, फुल्ली फ्री ऑफ कॉस्ट। एंड जैसे सर्विस स्टेशन पर होती है बिल्कुल वैसे ही। सो गाइस वीडियो में बने रहिए एंड एंड तक ज़रूर देखना, स्किप मत करना। सो लेट्स गो गाइस, करते हैं आज इस गाड़ी की वॉशिंग। आप इसकी हालत देख पा रहे होंगे, ये देखिए कितनी गंदी हो रही है। और आप इसकी छत भी देख सकते हैं, ये देखिए। मशीन से एक बार में साफ हो जाता है। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं अंदर कितना गंद है, ये देखिए, ये देख सकते हैं आप। और गाइस अगर आपके पास किसी के पास मशीन नहीं है तो आप पाइप से भी इसको कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए अब मैं इसको प्रेशर मारूंगा तो पूरा का पूरा नीट एंड क्लीन हो जाएगा अभी। कर रहा हूँ और कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। गाड़ी गीली करने के बाद शैम्पू लगाऊंगा और पूरी गाड़ी हाथ से। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं गाड़ी पूरी गीली हो चुकी है। और ये देखिए आप, टायरों के नीचे का नज़ारा है, ये पूरा चमक गया है। ये देखिए, ये देखिए पूरा वाइट हो गया है। अब पर देखिए ऊपर से ये नहीं हट रहा है, बट देखना अभी हट जाएगा। देखिए ₹1 का शैम्पू है और मैं इसको पूरी गाड़ी पर लगाऊंगा तो फिर इससे पूरी गाड़ी धोकर दिखाऊंगा। और ये भी मैं खरीद कर नहीं लाया था, मेरे घर पे था ही, ठीक है। तो उसको देखता दिखाओगे यहाँ पे कितना लगाया, सिर्फ कितना शैम्पू। थोड़ा सा बच चुका है, अब इसके आपको मैं बाहर दिखाता हूँ। तो गाइस पूरी गाड़ी पर थोड़ा थोड़ा शैम्पू लगाने के बाद उसके बाद ये कपड़ा लेकर पूरी गाड़ी पर रगड़ना। छत पूरी साफ़ हो गई है। जो इसका रेड रेड निशान था वो पूरा साफ़ हो चुका है।
ऐसे ही पूरी गाड़ी पर आपको कपड़ा मारना है। और झाग देख सकते हैं आप, झाग जहाँ तक है ना, झाग तो पूरे कैमरे में आ नहीं रहोगे, पर गाइस रियली काफ़ी झाग हो चुके हैं इसमें। ये देखिए कपड़ा भी वाइट हो चुका है। इस वाले खिला दो। ये देखिए ये रस का शैम्पू और एक ये रस, ये दो का शैम्पू। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए गाड़ी मैंने पूरी वॉश कर चुका हूँ। अब इसको धोते हैं पानी से, ठीक है। और ये देखिए टायर वगैरह ये सब देख लीजिए आप। ये देखिए ऐसे ही मैंने चारों गाड़ी के टायर धोए हैं। अब देखिए इसको आगे, ठीक है, पानी से अब इसको वॉश करते हैं। गाइस ये है हमारी गाड़ी का फाइनल लुक और गाड़ी है चमक चुकी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अभी जस्ट मैंने आगे करके इसको खड़ा करा है धूप में। तो गाइस आप ये देखिए, पूरी गाड़ी चमक चुकी है, ऐसी थी नहीं है। ये देखिए इसके टायर भी देख लीजिए, ये देखिए, ये देखिए। तो गाइज़ कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और गाइज़ बहुत मेहनत लगी है इस वीडियो में। और गाइज़ आप भी अपने घर में गाइज़ ये ऐसे गाड़ी धो सकते हो, इजीली धुल जाएगी। आप सब बोलेंगे आपके पास तो मशीन थी इसलिए आपने धो ली, तो गाइज़ आप नॉर्मल पाइप से भी धो सकते हो। गाइज़ वीडियो अच्छी लगी हो गाइज़ कमेंट करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना एंड लाइक तो ज़रूर करना। तो गाइज़ मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।
liye.